हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बॉम के। अगर आप भी यूज करते हैं इन्फिनिक्स हॉट 60i 5G का फ़ोन तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आपके फ़ोन में कोई भी वॉल्यूम प्रॉब्लम है तो वॉल्यूम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो चलिए आपको दिखा रहे हैं इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद देख पाएंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलता है। आप चले आइए बिल्कुल लास्ट में सबसे नीचे आपको यहाँ पे बीच में स्पेशल फंक्शन नाम से ऑप्शन मिलेगा। आप स्पेशल फंक्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप थोड़ा नीचे आएंगे, एक ऑप्शन आपके फ़ोन में देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पे असेसिबिलिटी नाम से है। अगर ये ऑप्शन नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आगे आपको दूसरा तरीका भी बता रहे हैं दोस्तों। हम असेसिबिलिटी पे क्लिक करके नीचे आते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन हमको देखने को मिल जाएगा, नीचे आप आते रहिएगा। एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा ऑडियो एडजस्टमेंट नाम से। अगर ये सारे ऑप्शन आपके फ़ोन में नहीं मिलते हैं तो आप अपने सेटिंग में डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं। सबसे ऊपर सेटिंग में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे क्लिक करके सर्च कर सकते हैं मोनो लिख के सर्च करिएगा। मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। मोनो ऑडियो पे क्लिक करेंगे। मोनो ऑडियो का ऑप्शन होगा, आप इसको अगर ऑन कर दीजिएगा, अगर ऑन नहीं है तो। और इसके बाद आप अपने फ़ोन में कोई म्यूज़िक चला के चेक कर लीजिए ये ऑडियो बैलेंस राइट साइड करने पे, लेफ़्ट साइड करने पे या सेंटर में करने पे, कहाँ पे करने पे आपके फ़ोन में बेटर साउंड मिल रहा है, बढ़िया साउंड, वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिए। वॉल्यूम से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक करिएगा।